आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, ये 1.5 लीटर का आईवीटेक जो इसका इंजन है, इंजन अभी स्टार्ट है। और आप देखेंगे मैंने बोनट खोला हुआ है, उसके बावजूद भी इतना पता ही नहीं लग रहा कि इंजन स्टार्ट है। इतना ज़्यादा स्मूथ होता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम की आपको डिवाइस मिल जाएगी। एल्युमिनियम ब्लॉक का यह आईवीटेक इंजन आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम इसके पावर और टॉर्क की बात करते हैं तो पावर और टॉर्क जो सारे मॉडल में है वही 89 पीएस की पावर और 145 एनएम का टॉर्क, 89 पीएस की पावर, 145 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। माइलेज की बात करेंगे तो मैनुअल में 17.8, वहीं अगर हम सीवीटी में जाएंगे तो 18.4 की माइलेज है। लेकिन